हाई से 4 हाई एंड 4 हाई से 4 लो। हमारा 4 लो आ गया। Hello and welcome to the Forest Trails. Today we are about to discuss about my tires, MRF Wanderer OR, how they are behaving after 7,000 kilometers, almost 7,000 kilometers. 1,01,000 kilometers के अप्रॉक्स में मैंने डाले थे ये as most probably, और 1,08,000 समथिंग 400 समथिंग अभी इस समय है। तो करीब 7,000 ऑलमोस्ट 7 to 8,000 किलोमीटर इनकी लाइफ हो चुकी है। एंड यू डोंट बिलीव इट, बीइंग अ एम्प्टी टायर आई एम लविंग इट, आई एम लाइकिंग इट। इससे मैंने फर्स्ट अपना नेपाल ट्रिप करा था, नेपाल ट्रिप विद मच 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 ऑफ रोड, जो कि ये वाली सफाई स्टॉर्म कैपेबल है ग्राउंड क्लियरेंस के कंपेरेटिवली। तो बहुत अच्छा रहा था विथ फुल लोड, 5 पैसेंजर्स, माय मदर, माय वाइफ एंड 2 किड्स, एंड विद दिस रूफटॉप टेंट विच ऑलरेडी एंड ऑलमोस्ट वेइंग अबाउट 1 कुंटल के लगभग है, क्योंकि 70 kg ये हो गया टेंट, और 10-15 kg इसके माउंट्स हो गए, और बस करीब 1 कुंटल ऑलमोस्ट 90-95 kg के लगभग है। तो इतने वेट के साथ MRF Wanderer इज बिहेविंग मच बेटर एंड आई एम एंजॉइंग इट। और अभी 7-8 किलोमीटर में इसका कुछ बिगड़ा भी नहीं है, और मैंने इसको अपने स्टॉक टायर साइज़ में डाला था, जो कि इसके हैं 235, मतलब 16 इंच अलॉय में ही डाला था इस टायर को। और इनका साइज़ मैं आपको बता दूं, कुछ फ्रेंड्स पूछ भी रहे थे कि इसका साइज़ क्या है, आप हमें बताइए। मैंने ऑलरेडी वैसे तो बता दिया था कमेंट्स में, और ये वही है स्टॉक साइज़ जो आता है टाटा सफारी स्टॉर्म का, 235/70/16, दैट्स अबाउट 29 इंचेस। और मज़े की बात यह है कि मैंने ये पहली बार देखा है, हो सकता है आप लोगों ने कई बार देखा होगा, पर इट्स फर्स्ट फॉर मी कि इसके ऊपर दोनों साइजेस लिखे हुए हैं, 235/70/16 भी लिखा हुआ है और 29 इंचेस भी लिखा हुआ है। ये कॉम्बिनेशन मैंने कभी देखा नहीं है, मतलब अभी तक नहीं देखा है, क्योंकि मैंने सिल्वर स्टोन्स देखे हैं और सीएट इंडियन ब्रांड्स तो और देखे हैं, पर इतना ध्यान से नहीं देखे। पर हाँ, सिल्वर स्टोन मैंने देखा है, फेडरल देखा है। हो सकता है दोनों, वैसे तो अच्छा है, क्योंकि हमें या कस्टमर को, क्योंकि शॉपकीपर्स को या इसके रिलेटेड बिजनेस वालों को तो पता होता है कि कौन सा साइज़ कितने इंचेस सर्कमफ्रेंस बैठता है, पर नॉर्मली ओनर्स को, गाड़ी के ओनर्स को ये चीज़ मालूम नहीं होती है कि ये साइज़ कितने इंचेस सर्कमफ्रेंस बैठता है। मैं आपको दिखाता हूँ इसका। ये देखिए यहाँ पे क्लियर है, 235/70/16 to 35/17 R16 एंड 105p इसकी स्पीड रेटिंग आ गई, एंड 29.9.5 और R16, मतलब 29 इंचेस है इसका स्टॉक साइज़। 29 इंचेस इसका साइज़ है, और बहुत स्टॉक साइज़ है। तो कुछ आपका आर्टिकुलेशन में, कुछ कटिंग में, कुछ ओवरऑल मूवमेंट में कुछ फ़र्क नहीं पड़ रहा है। और हाँ, थोड़ा सा वेट ज़्यादा हो गया है गाड़ी के ऊपर विद 5 पैसेंजर्स एंड दिस रूफटॉप टेंट। थोड़ी शॉकर्स बैठ जा रहे हैं, वो तो ऑलरेडी आप अगर देख सकते होंगे इसमें स्टॉक साइज़ में थोड़ा सा लोड है टेंट का, क्योंकि थोड़ा वेट तो होता ही है, और टॉप पे है, हाइटेड व्हीकल है, पर इतना मुझे फील नहीं होता, क्योंकि इट कैन एडजस्ट ऑन दिस, क्योंकि इट्स अ सफारी स्टॉर्म, कोई छोटी गाड़ी तो है नहीं, बहुत हैवी गाड़ी है। और अब हमारे देखते हैं अब किस दिन कैंपिंग पे चलते हैं। थोड़ा सा मैं बिज़ी रहा इस दौरान, ऑलमोस्ट अ मंथ किसी और वर्क्स में, सो वो कैंपिंग नहीं हो पाई। सो जिसके लिए पूरा ये सेटअप हमने तैयार करा था विद रूफटॉप टेंट एंड ऑयनिंग एंड
4 व्हील ड्राइव एंड एम्प्टी टायर्स। हाँ, फर्स्ट ऑफ ऑल एम्प्टी टायर्स का तो नेपाल ट्रिप में हो ही गया था, ट्रायल एंड टेस्ट। और अब देखते हैं कि कहाँ जाते हैं। अब मौसम भी आ गया है गर्मियों का, समर्स का, और बढ़िया है इसमें। सो फ्रेंड्स, लेट्स डू सम ऑफ रोड। देखते हैं ये इस क्लाइंब पे चढ़ पाती है नहीं चढ़ पाती है। कैमरे में तो ज़्यादा नहीं दिखेगा, पर एक्चुअल में ये काफ़ी स्टीप क्लाइंब है। फर्स्ट ऑफ ऑल हम देखते हैं इसको अपना नॉर्मल 4x2 में। अभी नॉर्मल है, 2H में ही है। और इस क्लाइंब को पहले हम देखते हैं कि इसमें ये 2H में चढ़ती है नहीं चढ़ती। बीइंग एम्प्टी टायर्स, मोस्ट प्रोबेबली उम्मीद तो है कि चढ़ जानी चाहिए। बाकी देखते हैं, मेन प्रेशर तो रियर टायर पे आएगा। अब इसके दो तरीके होते हैं कि एक तो हम इस क्लाइंब को स्पीड में लेके निकाल लें, और दूसरा ये है कि हम इजीली इसको 4 व्हील ड्राइव के, क्योंकि हमारे पास बेनिफिट है 4 व्हील ड्राइव है, सो हम इसको इजीली अपना 4 व्हील में स्विच करते हैं। 2 हाई से 4 हाई एंड 4 हाई से 4 लो। हमारा 4 लो आ गया। 4 लो आ गया हमारा। नहीं तो ऐसे इसको पुश करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। अब देखते हैं ये क्या करती है 4 लो में। नो इशू एट ऑल, 4 लो में ये इजीली चढ़ गई। क्योंकि 4 लो तो 4 लो ही होता है। 140 bhp इसकी पावर रेटिंग है, पर हमें इसे अभी उतारना भी पड़ेगा इसमें से। अब हम इसे उतार देते हैं। देखिए दोनों ब्लिंक करने लगे। 4H, अब 2H में हमने इसे शिफ्ट कर दिया तो ये नॉर्मल हो गई 2H। बस इतना सही करना होता है। अब हमें इसका एक वो रिचुअल जो इसको बैक करना है, थोड़ा सा बैक करते हैं टर्न के बाद। कैमरा तो ले लें हम अपना। ये यहाँ पे इसने मार के डाला है, ये टायर के निशान है। यहाँ से चढ़ के अमूमन नॉर्मली चढ़ जाती स्पीड में, पर स्लिप मारती है यहाँ पे। पर स्लिप नहीं मरवाना, क्यों मरवाना स्लिप, या फिर ये प्रॉब्लम करती इवन नॉर्मल HT टायर्स होते। दिस इज ऑल कैंपिंग गियर, माई 360 की स्टिक, माई नाइट सर्चल ट्राई 550, बहुत रिलायबल। ये मेडिकल पैक्स, चेयर्स जिसमें मैं बैठा हुआ था, और पानी एंड टूल्स किट एंड ऑल। सो अब चलते हैं, चलिए अब चलते हैं।